वालेकुम जी नाज़रीन, कैसे सब भाई? उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। गाड़ी है होंडा सिविक। पानी में जाने की वजह से इसके इंजन में से आवाज़ें आ रही। मैं अभी आपको आवाज़ें सुनाता हूँ। सबसे पहले आवाज़ें सुने, उसके बाद फिर बात करते हैं। ये सबसे पहले इंजन का साउंड इसका सुने। ये टक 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 की आवाज़ें आपको सुनाई दे रही होंगी। ये आवाज़ कैसे पैदा हुई और क्यों आना शुरू होगी एकदम से चलती गाड़ी में से? आजकल हो रही हैं बारिशें, तो बारिशों की वजह से पानी गया है गाड़ी के अंदर। गाड़ी ने पानी उठाया है, तो पानी उठाते साथ ही भाई ने मारा है स्लम मारने के साथ ही वो गाड़ी का जो पिस्टन होता है और कनेक्टर राड होता है वो टेढ़ा हो गया, जिसकी वजह से आवाज़ आना शुरू हो चुकी हुई है। तभी हम इसको खोलना स्टार्ट करने वाले हैं। इसको सारा इंजन हम खोलेंगे, खोल के सारा रिपेयर करेंगे, रिपेयर करके आपके साथ शेयर करेंगे सारी वीडियो। तो जितने भाई देखने वाले चाहने वाले, सबसे गुजारिश है चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। आवाज़ फिर से सुनने मेरा इसकी, ठीक है? ये इंजन में से आवाज़ आ रही है इसके।